पानिया पर हम लोग पानियों के चलते आप शायद डिस्टर्ब होइएगा। ठीक है, तो हम बोले चलिए लेगा। जैसे दोस्तों हम लोग जा रहे हैं पे एक स्नेक रेस्क्यू करने, तो हम लोग आते हैं स्नेक रेस्क्यू करके कि कौन सा सांप है देखते हैं। देख रहे वहाँ लोगों का भीड़ लगी हुई है और ये धारखीरो गांव है और यहाँ पे बोलिए हमको जाने बोरा में रुकिए हम बताते हैं। अरे सब क्या है धुके अंधार में कर दो और लाइट देखो, ये देखिए यहाँ बोरा के भीतर इधर बोरा बोलो लाइट से चला इधर अंदर। अच्छा, जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक रसा स्वाइपर है, ये रसा स्वाइपर है और ये काफ़ी जहरीला सांप है, काफ़ी डेंजरस सांप है। ये इसी तरह से घरों में अगर मेढक वगैरह इस सब का पीछा करते हुए, चूहा का पीछा करते हुए घुसा होगा। निकालो निकालना रहे बाहर निकाल दो, कौन चोना लगे सिर खड़ा कर दो, काट दे बे, काट नहीं चलिए आप दूर हट जाइए। ठीक है, ये आपका रसा स्वाइपर है, इंडिया का 4 स्नेक में से एक था। इसका साइंटिफिक नेम हुआ डिब्ला रेसेली, शहर चंदा इसीलिए कहते हैं क्योंकि इसका बॉडी में देख लीजिए गोल गोल चांद जैसा बना हुआ है और बॉडी इसका काफ़ी रुकरा है। बंगला में इसको चंद्र बोरा बोलते हैं क्योंकि बोरा के जैसा शरीर है और चांद जैसा इसका स्ट्रक्चर बना हुआ है और ये काफ़ी खतरनाक सांप है, इसको इंग्लिश में कहते हैं और इसका साइंटिफिक नेम हुआ डिब्ला रेसेली। और इसका विजदन बाकी यहाँ का जितना भी वेनमस स्नेक है उस स्नेक में सबसे बड़ा है इसका विजदन। ठीक है, लाइए नीचे रख दीजिए पूरा, हमें को नहीं पता। ठीक है, हाथ हटा लीजिए, हटा लीजिए हाथ, एगो डंटा लाने दिए वो घुस जाएगा, छोड़ दीजिए घुस जाएगा। गजब डिजाइन करता है। আমার বোরা সামন ছিল সিঁড়ি কোঠরিতে তুমি আজ বসে নি আর তখন আমি একটা কুকু করে ভাবলাম কি আছে থেকে আমি কাছে ওর খাপ বসে আছে। चलिए एक और बोरा दीजिए। अरे वो रस्सी तभी कौन बोरा दे दिया? और बड़ा वाला दे सर। हाँ बड़ा बोरा दीजिए, बड़ा इसका नतीजा है इसको छोड़ा जाएगा बाहर, फाइनल रिजल्ट इसको बाहर छोड़ दिया जाएगा। मोहित बुलेट तो निकालो, छेड़ा तो नहीं लो এখন মাটিটা পहिले हटा आओ कर सांपे काटले किडनी डैमेज करेगा, खून जमा देगा, किडनी डैमेज कर देगा। ठीक है, उसके बाद आपका इंटरनल ब्लीडिंग पूरा स्टार्ट होगा, आधा घंटा 1 घंटा में आपका खून का पेशाब स्टार्ट हो जाएगा, नाक से मुंह से खून फेंक देगा। इससे काटने पर काफ़ी लोगों का मौत हो भी जाता है, लेकिन हाँ इसका जल्दी इसके काटने का आप तभी इसके मैंने इसके अगल बगल जाइएगा तभी ये काटेगा, अदरवाइज ही नहीं काटेगा। कोई भी सांप नहीं काटे, उससे पहले ये चेतावनी देता है। इसका हिसिंग साउंड जो प्रेशर कुकर आवाज तो तभी की जिस कारण वो आवाज़ जो दिया इसमें वो बच गए। अगर ये अगर दूसरा कोई सांप रहता तो मेरा आवाज़ दिए काट देता। आवाज दिया उसको, ये चेतावनी देता, चेतावनी दिया। क्या नाम है? यार चंद ए रस्सी तो धीरे हमारा एक नंबर फटाया लगे उसका करेक्ट का तो कॉमन करेक्ट बोलते हैं, उसको साइंटिफिक नेम है बेंगारस कैरिलियस। हेलो फ्रेंड्स, जैसे देख सकते हैं हम लोगों ने धारखीरो से और एक मंडल बस्ती से जिस टाइम बहुत बारिश हो रहा था उस टाइम हम लोगों ने ये सांप को रेस्क्यू किया था। ये रसा स्वाइपर है, काफ़ी ज़्यादा डेंजरस सांप है। इंडिया में पाए जाने वाले 4 प्रमुख सांपों में ये भी जहरीला है। इसके काटने पर स्वेलिंग होने लगता है, मांस गलने लगता है, ये भी सेंट्रल नर्वस सिस्टम को डैमेज कर देता है और ख़ासकर ये हीमोटॉक्सिक जायरिस में पाया जाता है। इसके काटने पर कभी कसकर ना बांधे, अगर बांधिएगा तो वो क्या होगा कि इस जगह पे ब्लड सर्कुलेशन रुक जाएगा और हाथ बाद में काट देना पड़ेगा, पैर बाद में काट देना पड़ेगा और काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। तो इसके काटने पर आप लोग रिस्क ना लें, हमेशा नज़दीकी हॉस्पिटल जाएँ, जैसे हुआ PMCH हुआ, BGH हुआ, जहाँ पे एंटीवेनम अवेलेबल है। सांप के काटने पर सिर्फ एंटीवेनम ही एक ऐसा चीज़ है जो कि जान बचा सकता है, बाकी और कोई उछागिनी का चक्कर में ना पड़े। दोस्तों मैं इसे यहाँ पर रिलीज़ कर दे रहा हूँ। इसके बाद रुको, देख लीजिए इसका ये हिसिंग साउंड,
ये प्रेशर कुकर की तरह आवाज़ निकालता है और सीटी मारने वाला सांप के नाम से भी जाना जाता है। इसको चेरचंदा और चंद्रबोरा भी कहा जाता है और इसका साइंटिफिक नेम हुआ डिबोयर एसेली। हम लोग यहाँ पर रिलीज़ करते रहे इसको। सुरक्षा की दृष्टि से हम लोगों ने इसको 2 बोरा में बांध के रखा था। ये देखिए अजगर की तरह दिखने वाला रसल्स वाइपर, इसको हम लोग इधर रिलीज कर दे रहे हैं। ये इस तरह से डिफेंस मोड में रहता है और ये काफ़ी ज़्यादा गुस्सा दिखाता है ताकि आप हमसे दूर रहें। ये इसका आवाज़ है। रुको, जाना तो पहले, थोड़ा सा निकलना था।